यह है मारुति कंपनी की गाड़ी आर्टिगा। पार्टी का प्रॉब्लम है, स्टीयरिंग से मेरा आवाज़ आ रहा है, नॉइज़ आ रहा है। तो इसका मेंबर उतार के हम लोग चेक किए हैं। आपको ये ढकना खोल के आपको दिखा रहे हैं इसके अंदर है ही क्या। ये देखिए पानी है पूरा से, इसमें सिर्फ पानी भरा हुआ है। ये ड्राइवर लोग की गलती है। 500 ज़्यादा कमाने के लिए 5000 का हाथ धोना पड़ जाता है। इसलिए भैया ज़्यादा से ज़्यादा इस पानी में ना चलाएं।